आसमान की ऊंचाइयों से एक अदृश्य बला आई और तीनों की गर्दन उड़ा दी। लेकिन वो चीज थी क्या? यह है पेरेग्रिन फाल्कन, जो कि धरती का फास्टेस्ट लिविंग ऑर्गेनिज्म है। दरअसल नॉर्मली पेरेग्रिन फाल्कन की फ्लाइट स्पीड 50 से 70 किलोमीटर की होती है, लेकिन जब शिकार इसके रडार में आता है तो इस ट्यूब टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके अपनी स्पीड को 390 किलोमीटर पर आवर की स्पीड तक बढ़ा लेता है। ये स्पीड इतनी तेज होती है कि शिकार को कुछ सोचने, समझने या रिएक्ट करने तक का समय नहीं मिलता। बेचारा पक्षी ऊपर जाकर यमराज से बोलता होगा, मेरे साथ अन्याय हुआ।